टॉप 5 ऐसी सुपर कारें जिन्हें खरीदने से पहले मुकेश अंबानी भी 1000 बार सोचते होंगे। अगर उन्होंने गलती से इन सुपर कारों को खरीद भी लिया ना तो उनकी सर्विस कराने में उनकी हालत पसली हो जाएगी। लेकिन रतन टाटा के फैन इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे एंड मुकेश अंबानी फैन इस वीडियो को लाइक करेंगे। देखते हैं कि कौन जीतता है। नंबर 5 पोर्श 911। दोस्तों इस कार की स्टार्टिंग प्राइस है 2 करोड़ रुपए से। नंबर 4 मस्टैंग जीटी। इस सुपर कार की स्टार्टिंग प्राइस है 4.28 करोड़ रुपए से। नंबर 3 लैम्बोर्गिनी एवेंटाडोर। दोस्तों ये जो सुपर कार है ना इसकी स्टार्टिंग प्राइस है 6.28 करोड़। नंबर 2 इंडिया की मोस्ट पॉपुलर बुगाटी वीरॉन। दोस्तों इस कार की स्टार्टिंग प्राइस है 13 करोड़ रुपए। नंबर 1 बुगाटी चिरॉन। दोस्तों इस कार की स्टार्टिंग प्राइस है 28.40 करोड़।